हज़रत मौलाना तारी जमील साहब का फ़ोन आया था, उनसे फ़ोन क्या आया, मैंने ख़ुद फ़ोन किया था उनको, तो उनसे ज़रा बात हुई तो मैंने हज़रत से अर्ज़ किया कि मैं परेशान हूँ और अभी मुझे कुछ फ़ुर्सत मिली थी रमज़ान में, तो मैंने ये सोचा था कि मैं हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारूँगा रमज़ान में। थोड़ा सा रिलैक्स हो गया था, कुछ रिकॉर्डिंग इधर उधर चल रही थी, वो कम हो गई हैं, तो अब मैं रमज़ान में हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारूँगा। तो वो हंसने लगे और फरमाने लगे जिसकी 3 बीवियाँ हों और 12 बच्चे हों वो हंसी खुशी ज़िंदगी नहीं